सुनो, यहाँ मैं 4 शादियों का खाना बना रहा हूँ, तुझसे चाय नहीं बन रही और पानी पूरी करके खिला रहे हो। सर पुदीने का पानी खत्म हो गया है। तो शराब डाल के खिला। सर बूढ़ी औरतें प्लेट लेके खड़ी है। तो मरे टल्ली होकर तुझे क्या शादी करनी है? ये सोया चाप है, हट जा, गोली मार दूंगा, हट जा। पागल औरत पकौड़े में इमली डाल रही है। सर मैं क्या करूँ? दिमाग फिक्स करवा। ये क्या है? सुशी है सर। जूते ढोकला है। सुशी लग रही है सर। सरदारों की शादी में सुशी बना रहे हो? बटर चिकन बनाओ। चिकन रेडी है सर। ये चिकन है।